बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर, कैसे हो? ठीक हो? जहाँ रहो खुश रहो, आबाद रहो। तो व्यूअर, आज हम बात करेंगे तोते की गानी के ऊपर कि इसकी गानी कितने अरसे में आती है और ये कितने अरसे में जो है ये ब्रीड के लिए तैयार होते हैं। तो आज इस पे मैं मुकम्मल तौर पे बात करने वाला हूँ। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को हमेशा की तरह प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे। तो व्यूअर, वीडियो आपने पूरी देखनी है, वीडियो को आपने मिस हरगिज़ नहीं करना है। आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आप समझ पाएंगे, जब आप पूरी वीडियो देखेंगे भी नहीं तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। अच्छा व्यूअर, आज बात करेंगे माशाल्लाह। एक तो खुशखबरी ये है कि मेरे मिट्ठू की माशाल्लाह अब गानी आ चुकी है। ये मैं आपको दिखा दूं, इनकी जो गानी है मेरे अपने मिट्ठू की, ये देख लें। ऊपर से जो है माल्टा कलर आ रहा है, तो नीचे से इसका कलर चेंज हो रहा है, काला हो रहा है। तो ये देखें आप। तो माशाल्लाह अब ये जवानी की हालत में हैं, जवान हो चुके हैं। मेरे लिए बहुत ही खुशखबरी है, क्योंकि मेरे मिट्ठू जवान हो चुके हैं, इनकी गानी आना शुरू हो गई है। मेल फीमेल का पता उनको भी नहीं चलता है, क्योंकि अक्सर दोस्त हमारे जो हैं गाने से पहचान करते हैं कि मेल की गानी होती है और फीमेल की नहीं होती है। तो ऐसी हरगिज़ बात नहीं है। वैसे भी इनका अंदाज़ा भी लगा सकते हैं, इनका पता भी चलता है। वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो हैं इनको देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। कि मेरे मिट्ठू की गानी आ चुकी है माशाल्लाह। मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि मैं काफ़ी जो हैं इनकी गानी के ऊपर लगा हुआ था कि यार कितने अरसे में इनकी जो है गानी आ जाती है। तो तकरीबन ये 14-15 महीने के हो गए हैं, 14-15 मंथ के ये हो गए हैं। अब जो है इनकी गानी नज़र आना शुरू हो गई है। नीचे से बिल्कुल काली है, ऊपर से ऐसा इसका कलर आ रहा है जैसे एक माल्टे का कलर होता है। तो इस तरह इनकी गानी आ रही है। तो इनकी गानी थोड़ी सी कम है, ये इसकी गानी थोड़ी सी ज्यादा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, इनकी भी गानी दिखाता हूँ। ये देखें, ये इनकी आप गानी चेक करें, ये बिल्कुल जो है काली शमोर आ चुकी है। तो इनको तकरीबन जो है अरसा यही है, 15-16 मंथ के हैं, ये भी ऐसा है। तो इनका ये देखें तो यहाँ नहीं करो यार, एक तो गुस्सा कर रहे हैं। तो ये ऊपर से देखें आप, तो लाल कलर जैसे होता है माल्टे की तरह जो होता है, इसका वो माल्टा कलर आ चुका है। जैसे ये माल्टा कलर बराबर होगा तो ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगने लग जाएगा। गानी थे जो हैं बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो मैं माशाल्लाह इससे बहुत ही ज्यादा खुश हूँ कि मेरे तोता जो हैं इनकी गानी आ चुकी है। माशाल्लाह ये हमारा तोता बिल्कुल अब तैयार है। तो अच्छा, इसका मैं और आपको बात बता, काफी दोस्त ये मुझसे पूछ रहे होते हैं कि जो पहाड़ी तोता है ये कितने अरसे में ये ब्रीड करता है और अंडे के लिए तैयार होता है। तो मैं इस पे आपको अब बताऊंगा कि ये पहाड़ी जो हैं ये कितने अरसे में ब्रीड के लिए तैयार होता है। तो कम से कम इनको 3 साल लग जाते हैं ब्रीड के लिए। जैसे ये 3 साल से हो जाते हैं फिर ये ब्रीड के लिए तैयार हो जाते हैं, फिर ये अंडे देते हैं। तो 3 साल से पहले जो हैं ये ब्रीड के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होते हैं, ये अंडे नहीं देते हैं। बिल्कुल गलत कहते हैं जो 2 साल के बाद 2.5 साल के बाद जो हैं ये ब्रीड के लिए तैयार रहते हैं। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। ये जो पहाड़ी हैं ये 3 साल के बाद जो हैं ये तैयार हो जाते हैं ब्रीड के लिए। 3 साल से पहले ये तैयार नहीं रहते हैं। अच्छा, ये मिट्ठू मेरा खड़ा हुआ है थोड़ा सा, ये देखें मैं आपको दिखा दूं। इनकी भी अब जो है गानी आने लग गई है। ऊपर से तो ये मुझे, हाँ, यहाँ पे जो है माल्टा कलर इसका आने वाला है। ये देखें, ये माल्टा कलर के बाल आपको नजर आ रहे होंगे। ये देखें, ये देखें, ये माल्टे कलर के हैं। तो ये भी माशाल्लाह तैयार है। इसका अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये इधर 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 रुक करो। ये देखें, ये साइड पे जो है इनके काले बिल्कुल शमोर बाल जो हैं ये आने लग गए हैं। तो माशाल्लाह इसकी भी गानी आने वाली है, बस थोड़ी सी देर है, उसके बाद जो है इनकी गानी भी आ जाएगी। तो इसकी अभी थोड़े थोड़े निकले हैं, उनके जो हैं इसके बहुत ज्यादा निकले हुए हैं। बिल्कुल इसके मुकम्मल नीचे वाला हिस्सा जो है काला हो चुका है, ऊपर जो है माल्टा कलर आ रहा है। तो इनका भी ऐसा है, नीचे से हल्का सा यानी कि काला हो चुका है, ऊपर से जो है ये माल्टा कलर इसका भी आ रहा है।
तो इनका बिल्कुल हल्का सा निकला हुआ है, ये आप देख लें, ये बिल्कुल हल्का सा है, ये हल्का सा इसका माल्टा कलर निकला हुआ है। तो ये भी माशाल्लाह अब तैयार हो चुका है। लेकिन ये ब्रीड के लिए मैं आपको साफ साफ बता दूं कि 3 साल के बाद जो है ये तैयार रहेंगे, 3 साल से पहले ये ब्रीड के लिए तैयार नहीं रहते हैं। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि ये 14, 15, 16 महीने के दरमियान जो हैं ये अपनी गानी निकालते हैं, इससे जो पहले हैं ये गानी नहीं निकालते हैं। तो काफी दोस्त ऐसे भी रहते हैं, मेल और फीमेल का गानी से पहचान करते रहते हैं। तो ये भी पता इनका बिल्कुल नहीं चलता है कि मेल की भी गानी नहीं होती और फीमेल की गानी भी नहीं रहती है, तो उस टाइम पता नहीं चलता है। उसका जो अंदाजा है इसके हेड और चोंच से लगाना पड़ता है, वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप बिल्कुल कैसे इसकी पहचान कर सकते हैं और कैसे जो है आप इनको कैसे जो है आप पहचान कर सकते हैं मेल कौन सा है या फीमेल कौन सा है। काफी दोस्त मेरे पूछ रहे होते हैं कि एज का कैसे पता चलता है, तो बिल्कुल हमें तो अंदाजे से पता चल जाता है क्योंकि इनकी एज इतनी तकरीबन होंगी, लेकिन अभी इसके ऊपर अंदाजा लगाएं। बाकी पक्की जो एज होती है उनके पास होती है, जो इसको फीड करा रहा होता है, जिसने शुरुआत में रखे हुए होते हैं, उनको ज्यादातर इनकी एज का पता होता है। लेकिन हमें जो पता होता है हम ये अंदाजे लगाते रहते हैं कि अंदाजे की बुनियाद पे हम बताते रहते हैं कि इसकी इतनी एज हो चुकी है, अब ये इतने महीने का हो चुका है। तो व्यूअर, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटे के बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम।